नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल टेक बॉय मुकेश में। दोस्तों, अगर आप यूज़ करते हैं इन्फिनिक्स हॉट 11 प्ले का फ़ोन तो या दोस्तों इन्फिनिक्स हॉट 11 या इन्फिनिक्स का कोई भी फ़ोन, तो इसमें आप लोगों को साउंड प्रॉब्लम आ रही है। जैसे साउंड आपका बहुत ही डीप है, बहुत ही कम वॉल्यूम है, तो आप जो है साउंड को इंक्रीज़ करना चाहते हैं या साउंड क्वालिटी को इंक्रीज़ करना चाहते हैं, तो आप लोग 100% अपनी सेटिंग से कर सकते हैं। सबसे पहले हमें अपने फ़ोन में सेटिंग ओपन करना है, साउंड का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे बेसिक सेटिंग जो है मीडिया वॉल्यूम का है, इसको आप लोगों को फुल यहाँ से कर देना है। इसके बाद कुछ और एक्स्ट्रा सेटिंग हम अपने फ़ोन में करेंगे और दोस्तों 99% चांसेज हैं सभी फ़ोनों में, लगभग ये दोस्तों 99 फ़ोनों में ये जो है अगर आप ट्रिक यूज़ करते हैं आपकी साउंड प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। सबसे नीचे आएंगे, साउंड एनहेंसमेंट का ऑप्शन मिलेगा, इस पर हम क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे बेस्ट लाउडनेस का ऑप्शन है, इसको फाइनली आप लोगों को अपने फ़ोन में ऑन कर देना है। जिससे आप लोग इस ऑप्शन को ऑन कर देते हो, ऑन करने के बाद आपको बैक आ जाना है। बैक एक बार और आ जाएंगे आप लोग, जब एक बार और बैक आएंगे तो इसके बाद आप अपने सेटिंग में आ जाते हो। सेटिंग में आने के बाद दोस्तों यहाँ पे ऊपर आपको सर्च सेटिंग का ऑप्शन मिल रहा है, इस पर आप लोगों को क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको सर्च करना है बिल्ड, जैसे बिल्ड में BUILD इतना आपको लिखना है, तो बिल्ड नंबर का ऑप्शन मिल जाएगा स्क्रीन पे, इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद फाइनली ये ऑप्शन फिर से आपको स्क्रीन पर देखने को मिलेगा बिल्ड नंबर का, इस पर आप लोगों को क्या करना है, 7 से 8 बार लगातार क्लिक करना है। जब आप इस पर 7 से 8 बार क्लिक करते हैं तो जो भी आपका स्क्रीन पासवर्ड या पैटर्न जो भी बनाए हैं वो इंटर कर देना है। इसके बाद जब इंटर कर देते हैं आपके फ़ोन में डेवलपर ऑप्शन ऑन हो जाता है। अब इसके बाद बैक आ जाएंगे। बैक आने के बाद यहाँ पे ऊपर सर्च सेटिंग पर फिर से क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे हम फिर से दोस्तों सर्च करेंगे, जो मैं यहाँ पे सर्च कर रहा हूँ सेम यही चीज़ आपको सर्च करना है। हमने डेवलपर ऑप्शन ऑन किया था तो हम यहाँ पे डेवलपर सर्च करते हैं, DEVELOPER डेवलपर लिखते हैं तो डेवलपर ऑप्शन का स्क्रीन पे ऑप्शन देखने को मिल जाता है। हम इस पर क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद यहाँ पे दोस्तों थोड़ा आपको नीचे आना है। फाइनली जब आप लोग नीचे आएंगे ध्यान से इस ऑप्शन को देखेंगे, डिसेबल एब्सोल्यूट वॉल्यूम का ऑप्शन, इसको आप लोगों को देख लेना है कहाँ पे है आपके फ़ोन में। तो फाइनली आप लोग देख लीजिए, जहाँ कहीं भी ये ऑप्शन है डिसेबल एब्सोल्यूट वॉल्यूम का, इसको आप लोगों को ऑन कर देना है। ऑन करने के बाद फिर से दोस्तों आप लोगों को यहाँ पे बैक आ जाना है। बैक आने के बाद यहाँ पे आप लोगों को जो फिर से सर्च सेटिंग का ऑप्शन जो ऊपर है इस पर क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको सर्च करना है मोनो सर्च करेंगे तो मोनो ऑडियो का ऑप्शन मिलेगा, आपको इस पर क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद यहाँ आप देख सकते हैं मोनो ऑडियो ऑप्शन है, इसको आपको ऑन कर देना है। जिससे आप लोग मोनो ऑडियो के ऑप्शन को ऑन कर देते हैं 99% है आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाए। अगर आपकी फिर भी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हुई है तो आप अपने फ़ोन को अपडेट कर दीजिए, सिस्टम अपडेट कर दीजिए दोस्तों। 99% है फिर भी चांस है आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाए। अगर फिर भी नहीं सॉल्व होता है तो इसमें आपकी हार्डवेयर प्रॉब्लम हो सकती है।